जगद्गुरु संत तुकाराम महाराज यांची विश्वातील सर्वात मोठी पगडीचा अनावरण आज संपन्न झाला या पगडीने विश्व रेकॉर्ड मध्ये आपली नोंद केली आहे तुकाराम महाराजांची ही पगडी वर्तुळात बावीस फीट तर उंचीत चार फीटची आहे ही पगडी जवळपास पाचशे मीटर सुती कापडाने बनवण्यात आली आहे ही जगातील सर्वात मोठी पगडी असल्याचा दावा केला जात आहे म्हणूनच आज या पगडीची नोंद वर्ल्ड रेकॉर्ड ऑफ इंडिया आणि जिनिस बिक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड मध्ये झाली आहे पिंपरी चिंचवड मधील दिलीप सोनीगरा ज्वेलर्सने आज देवदेवस्तान हि पगड़ी सुपूर्द के लिए है। <test Springs> हिंदी अच्छी okay. जी पगड़ी बांधना ये तो मेरा पहले से ही शौक है मैंने बहुत सारी फिल्मों के लिए पगड़ियाँ बनाई है अलग अलग टाइप की पगड़ियाँ बनाई है तो पगड़ी बांधने में मुझे कोई दिक्कत तो आई नहीं बस यही था कि ये जो आकार है इस पगड़ी का वो बहुत बड़ा बनाना था और कैसे बनाना था यही मेरे लिए चैलेंज था कि इतनी बड़ी पगड़ी बनानी है और जैसे हम साफा बांधते हैं या कपड़ा वो सटक जाता है तो वो सटके नहीं इसके लिए क्या करना चाहिए वो एक चैलेंज था क्योंकि तो इतनी बड़ी पगड़ी बांधने के लिए कितना भी कपड़ा लपेटू वो तो नीचे गिरने ही वाला है तो इसलिए हमने क्या किया था कि पहले एक नकली सर बना लिया था इसका जितना हमें बनाना था तो एक अठारह फीट का पहले हमने सर बनाया उसके ऊपर पगड़ी बांधना चालू किया शुरुआती में हमें तकलीफ हुई क्या कपड़ा नीचे गिर रहा था बांधते बैठते रहा था फिर क्या हुआ पता नहीं नई नई आइडिया दिमाग में आते गए और जैसे जैसे मैं पगड़ी बांधते गया वैसे वैसे कपड़ा भी बैठते गया ये पगड़ी बनाने में मुझे चार दिन लगे है ये पगड़ी बांधते समय मैंने कम से कम अठारह से बीस बार ये पगड़ी खोल कर वापस बांधी हुई है इस पगड़ी में पूरा जो कपड़ा है पांच सौ मीटर वो सौ सौ मीटर के पास तागे हमने इसके ऊपर लपेटे हुए है बहुत बार ऐसा होता था कि इसमें पगड़ी बांधते मतलब शेप बिगड़ जाता था कभी कुछ तरह कपड़ा ज्यादा होता था कहीं कम होता था एक साइड कम होती थी एक साइड ज्यादा होती थी ऐसी बहुत सारी दिक्कतें इसमें आई ये पगड़ी में बहुत हमें खुशी इस बात की हो रही है कि तो पहले तो पहले पगड़ी मंदिर में स्थापित हो रही है वैसे तो पगड़िया अलग अलग जगह पे दिखाई पड़ती है लेकिन ये भक्तों के लिए बनाई हुई है भक्तों के दर्शन के लिए यूज होने वाली है इसलिए मुझे इसमें बहुत हरा आनंद है और इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड लग गया ये तो सबके लिए आनंद की बात है ये खूब आनंद आये जगद्गुरु तुकोबराचा तीनशे पंच्याहत्तरावा सदैव वैकुंठगमन सोहळा हे दोन हजार चोवीस ते पंचवीस वर्षभर संपन्न झाला आणि भक्तीचा एक रेकॉर्डच त्यावेळेला झालं आणि त्याच निमित्तानं जगद्गुरु तुकोबराच्या पगडीचं लोकार्पण सोहळा या ठिकाणी झाला त्याचंही वर्ल्ड रेकॉर्ड या ठिकाणी होते खूप सगळ्या भाविकांना आनंद झाला आहे तुकोबरांच्या सानिध्यामध्ये ज्या ज्या वस्तू आल्या त्या अजरामर झाल्या तुकोबरांनी गाथा बुडवल्यानंतर तेरा दिवस ज्या शिळे बसले ती शिळा तिचं मंदिर झालं तुकोबांनी ज्या टाळाच्या दगडाच्या टाळातून भजन केलं ते ताळगाव चिखली ते त्याचं टाळाचं मंदिर झालं त्या गावाला ताळगाव चिखली नाव पडलं आणि आता तुकोरांच्या पगडीचं वर्ल्ड रेकॉर्ड झाले तुकोबराच्या सानिध्यात ज्या ज्या वस्तू आल्या जे जी लोक आली ती ती सगळी पावन झाली म्हणून तुकोबांच्या सोहळ्याला या तीनशे पंच्याहत्तर वर्ष पूर्ण होत असताना हा सोहळा झाल्यामुळं भाविकांमध्ये वारकऱ्यांमध्ये वारकरी सांभाळायला खूप मोठा आनंदाचा भाग निर्माण झालेला आहे आवाज टुडे निर्भीड भूमिकांचे व्यासपीठ